إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. هر قسم کی حمد و ثنا اسی وحدہ لا شریک کے لائق و سزاوار ہے جس نے آج ہمیں یہاں دعوت سنٹر میں مل بیٹھنے کا ایک حسین اتفاق عطا فرمایا. مختصر حمد کے بعد جرائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں درود و سلام ہو. آپ کی کوششوں اور کاوشوں سے یہ دین اسلام مکمل طور پر ہم تک پہنچا. عزیز دوستو، جیسا کہ اعلان کیا گیا تھا، آج کا جو موضوع ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاجرانہ حیثیت، بحیثیت تاجر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حیثیت کو سمجھنے کے لیے ہمیں تجارت کو سمجھنا بہت ضروری ہے. تجارت کیا ہے، تجارت کی اہمیت کیا ہے، تجارت کے اصول و ضوابط کیا ہیں، اور تجارت کی اقسام کیا ہیں، اور تاجر کے اندر کیا صفات ہونی چاہیے، اور معاشرے میں ایک اچھے معاشرے کے فروغ کے لیے تجارت کیوں ضروری ہے. انشاءاللہ ان تمام سوالات پر ہم مختصر روشنی ڈالتے ہوئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت تاجر اس پر گفتگو کریں گے. تجارت جس کے تعلق سے صحاستہ احادیث کی ساری کی ساری کتابوں میں ابواب التجارہ موجود ہے. کتاب البیوع و شراء کے نام سے ابواب موجود ہیں. ہر عالم ان تمام مسائل کے تعلق سے واقف ہے جس کا تعلق تجارت سے ہے. تجارت کہتے کس کو ہیں؟ ایک تجارت ایک ایسی چیز ہے جو ایک اچھا معاشرہ جس کے ذریعے سے وجود میں آتا ہے، اچھے انسان بنتے ہیں، اور فقر و فاقہ، غربت و افلاس دور کیا جا سکتا ہے. آج کے اس دور میں جہاں پر ہر طرف گہما گہمی ہے، امراض اور بیماریوں کا گھناؤنا ننگا ناچ ہے، ہر طرف تجارت مفقود ہے اور لوگ واویلا مچا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کسی تاجر سے پوچھئے وہ ہمیشہ خوشحال رہے گا اگر اس کی بنیاد اسلامی امور پر، اسلامی اصول پر، اور کتاب اللہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اگر وہ تجارت کر رہا ہے تو ہمیشہ خوش و خرم رہے گا، کبھی اس کو کوئی تکلیف نہیں آئے گی. عزیز دوستو، تجارت کہتے کس کو ہیں؟ تجارت کے تعلق سے المعجم الوسیط میں لکھتے ہیں تقلیب المال لغرض الربح، مال کو الٹ پلٹ کرنا، ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا، وہاں سے کسی اور جگہ منتقل کرنا، ہیر پھیر کرنے کا نام فائدہ حاصل کرنے کے لیے، حلال رزق حاصل کرنے کے لیے مال کو ہیر پھیر کرنے کا نام تجارت ہے. علامہ ابن خلدون نے
अपनी मशहूर किताब तारीख़ इब्न खलदून के मुकदमे में लिखते हैं, तिजारत मुहावलतुल कस्ब बितनमियतिल माल बिशिरा इस्सलई बिर्रखीस व बीउहा बिलगला। लिखते हैं कि माल को फ़ायदा हासिल करने की गरज से किसी चीज़ को सस्ते दामों में ख़रीद कर उससे ज़्यादा कीमत पर बेचने का नाम तिजारत है। लेकिन इस्लाम में उसकी क्या तारीफ है? इस्लाम में तिजारत की जो तारीफ बयान की गई है, हुआ तबादुल सिलअ वल बदायअ वलाकिन वफ़्क़ुल उसूल शरईया व वफ़्क़ुल कवाइद अल्लती वज़अहा अश्शरअ लिलहुफ़्फ़ाज़ अला हुकूक़िन नास व मसालिहिम। यानि किसी चीज़ का एक दूसरे से बदल लेना शरीयत के उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए और इस्लाम के बताए हुए कवायद को मद्देनज़र रखते हुए, एक दूसरे के हुकूक़ की हिफाजत करते हुए और एक दूसरे की गर्ज़ व गायत को मद्देनज़र रखते हुए चीज़ का तबादल करने का नाम तिजारत है। तिजारत के ताल्लुक़ से बेशुमार तारीफ़ें की गई हैं, लेकिन ये तीन तारीफ़ हर जगह आपको मिलेंगी और इन तीनों तारीफ़ों से हमें ये पता चलता है कि तिजारत का असल मकसद क्या है। तिजारत के ज़रिए से शरीयत इस्लामिया को मद्देनज़र रखा जाए, उसूल व ज़वाबित जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह ने हमें दिए हैं उसको मद्देनज़र रखा जाए और इंसानों की किसी हुकूक़ की हक तलफी ना हो और दोनों की मसालहत मद्देनज़र हो, जिसके ज़रिए से मुनाफे का हुसूल लाजमी बनाया जाए। तो ये तिजारत की तारीफ़ है। इसकी अहमियत क्या है, तिजारत की अहमियत क्या है, आपको इस बात से अंदाज़ा हो जाएगा कि तिजारत के बेशुमार फ़वाइद हैं। तिजारत की अहमियत का अंदाज़ा या उसके फ़वाइद का अंदाज़ा इस बात से आप लगा सकते हैं, इसके ताल्लुक से 10 बातें मैं आपके सामने रखूँगा। तिजारत के फ़वाइद क्या हैं और तिजारत की अहमियत क्या है। सबसे पहली बात, तुलब्बित तुजार अल-एहतियाजातुल असासिया लिन्नास मिन खिलाल नक़्लिल बदाया मिन अय्य मकानिन फिल आलम इला अय्य मकानिन आखर। यानि तिजारत दुनिया के किसी भी जगह से दूसरी जगह पर माल को तरसील करना, भेजना, लोगों की बुनियादी ज़रूरियात की तकमील को पूरा करती है। तिजारत इसका एक फ़ायदा यह है कि एक जगह से दूसरी जगह पर जो चीज़ दूसरी जगह दस्तियाब नहीं है, एक जगह पर अगर मिल रही है तो हम उसको उस चीज़ को तिजारत के ज़रिए से दूसरी जगह पर पहुंचाते हैं ताकि लोगों की ज़रूरियात पूरी हो सके। दूसरी चीज़, तुसाइदु तुजार अला तहसीन मुस्तवा मईशतुल अफराद। इसके ज़रिए से तिजारत का एक दूसरा फ़ायदा यह है कि तिजारत अफराद के मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मदद देती है। इंसान की ज़िंदगी बेहतर से बेहतर बनाई जा सकती है तिजारत के ज़रिए से। तीसरा फ़ायदा यह है उसका, उसकी अहमियत आप इस बात से लगा सकते हैं, हैसु तुवफ्फिरु सिलअ बिमुख्तलिफ अनवाइहा व तजअलुहा फी मुतनाविलिल यद। तिजारत के ज़रिए लोगों को हर किस्म का सामान मुहैया होता है और उनके हाथों तक उसकी रसाई होती है, बआसानी उसकी रसाई होती है, चीज़ तिजारत के ज़रिए से उन्हें मुयस्सर हो जाती है। चौथा फ़ायदा है इसका, तुरब्बितु तिजारतु बैनल मुस्तहलिकी वल मुंतिज। तिजारत के ज़रिए से ये जो प्रोड्यूसर होता है, जहाँ पर प्रोडक्शन होता है, उसको और एंड यूज़र जो होता है, जो इस्तेमाल करने वाला, उन दोनों के दरमियान तिजारत रब्त पैदा करती है, दोनों के दरमियान एक ताल्लुक़ कायम करती है। आप देखिए कि मुआशरे में किसी भी, चाहे वो फ़र्द हो या मुज्तमे हो या मुल्क हो या फिर गांव हो, इन तमाम चीज़ों का इन्हिसार, तरक्की का इन्हिसार चार चीज़ों पर है। या तो वो तिजारत करे, तिजारत के ज़रिए से
अपनी गुरबत का खातिमा कर सकता है, अपने इफलास को दूर कर सकता है, मुआशरे में फरावानी पैदा कर सकता है। दूसरी चीज़ ज़राअत, काश्तकारी के ज़रिए से गुरबत का खातिमा किया जा सकता है, या फिर सनात के ज़रिए से, प्रोडक्शन के ज़रिए से गुरबत का खातिमा हो सकता है, मुआशरे को एक अच्छा मुआशरा बनाया जा सकता है। या इसके अलावा हिरफत, हुनर, कारीगरी, इसके ज़रिए से भी हम अपनी गुरबत का खातिमा कर सकते हैं। एक चीज़ गौर तलब यह है कि अगर आपके पास ज़राअत के लिए माहौल मैसर नहीं है, तिजारत के लिए माल मैसर नहीं है, आपके पास सनात के लिए कारखाना मैसर नहीं है, तो ऐसी सूरत में क्या किया जाए? ऐसी सूरत में पांचवा उसूल जो इस्लाम ने दिया है वो है उजरत। उजरत पर काम किया जाए जब तक कि आपके पास तिजारत के लिए सरमाया मैसर ना हो जाए, कहीं काम किया जाए। इंशाअल्लाह इन तमाम चीज़ों के ताल्लुक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या पहलू था और आपका क्या पैगाम था, ये बातें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत ताजिर इसको समझने के लिए इन चीज़ों का जानना बेहद ज़रूरी है। ये मबदई बातें हैं ये। और तिजारत का फ़ायदा क्या है? पाँचवा फ़ायदा उसका यह है कि तुसाइदु तिजारा अला तक़लीलिल बताला फकुल्लमा तत्वरत तिजारा ज़ादत अश्शरिकातु तिजारिया التي تحتاج الى موظفين مما يزيد من فرص العمل। यानी तिजारत बेरोज़गारी को ख़त्म करने में मदद करती है। तिजारत के ज़रिए से बेरोज़गारी का खात्मा होता है। जितनी तिजारत को तरक्की होगी इसी तरह से तिजारती कंपनियां वजूद में आएंगी और कंपनियों को मुलाजमीन की ज़रूरत होगी, इसके ज़रिए से रोज़गार के मौक़े फराहम होंगे। तिजारत गुरबत को गुरबत के खात्मे के लिए तिजारत एक अहम किरदार निभा सकती है, इसका यह फ़ायदा है। छठा फ़ायदा इसका यह है कि तुसाहिमु तिजारत फी ज़ियादत अद-दख़ल अल-क़ौमी लिल-बलद। इसके ज़रिए से मुल्क, तिजारत मुल्क की कौमी आमदनी में मुआविन साबित होता है, जो उसे मज़ीद अमीर से अमीर बना देता है। और वो तुसाइदु तिजारतु फी तअज़ीज़ी अल-इंताज वो तुतव्वुरु तिजारतुल क़िता अस-सिनाई। यानी तिजारत पैदावार बढ़ाने में मदद देती है, तिजारत सनाती शोबों को तरक्की देती है, तिजारत के ज़रिए से ज़राअत और सनात और हिरफत ये तीनों को फ़रोग मिलता है। सातवां फ़ायदा इसका यह है कि तुसाहिमु तिजारतु फी तत्वीर अल-बिल्दान व तन्मियतुहा। तिजारत मुल्कों की तामीर व तरक्की में अहम किरदार अदा करती है। इसका आठवां फ़ायदा यह है कि तजमा तिजारत बैन अन्नास अला इख्तिलाफ़ सकाफ़तिहिम व लुगातिहिम। तिजारत मुख्तलिफ़ सकाफ़तें और ज़बानों के होने के बावजूद, मुख्तलिफ़ कल्चर होने के बावजूद, लोगों को एक जगह तिजारत के ज़रिए से इकट्ठा किया जा सकता है। आप किसी मंडी में चले जाइए, भले आपको ज़ुबान समझ में नहीं आएगी, ऐसा ऐसा कल्चर आप देखेंगे, लोगों की ज़ुबानें मुख्तलिफ़ हैं, कल्चर मुख्तलिफ़ है, सकाफ़त मुख्तलिफ़ है, लेकिन इसके बावजूद तिजारत का फ़ायदा यह है कि वो एक मरकज़ में सबकी को जमा कर देती है। इसका एक फ़ायदा यह भी है, नवा फ़ायदा यह है कि तुसाइदु तिजारत अला तनक़ुल अन्नास फ़िल अमाकिन अल मुख्तलिफ़ा। तिजारत लोगों को घूमने फिरने के मौक़े फराहम करती है, एक जगह से दूसरे जगह ले जाती है। वो तुकर्रबु तिजारत टेक्नोलॉजी या लिन्नास, इसके ज़रिए से तिजारत टेक्नोलॉजी को लोगों के करीब लाती है। तिजारत के ज़रिए से टेक्नोलॉजी करीब आती है। इसका एक दसवां फ़ायदा यह है कि तुतसाहमु तिजारत फी खल्क तनाफुस बैन अल-अस्वाक मिम्मा युद्दी इला इन्खिफाद अल-असआर अल-आलमिया लिस-सिलअ व बिल्ताली ज़ियादत अल-क़ुदरत अश-शरائية للمستهلك। यानी तिजारत के ज़रिए से मार्केटों के दरमियान मुकाबला पैदा करने में मुआविन होती है और अशिया की आलमी कीमतों में कमी का बाइस होता है और इस तरह सार्फिन की क़ुव्वत ख़रीद में इजाफ़ा होता है और उसकी मांग ज़्यादा होने लगती है। जिस कदर माल ज़्यादा मार्केट में आएगा उस कदर उसकी वैल्यू कम होगी
और लोगों को इस्तेमाल करने में सहूलतें और आसानी फराहम होगी। ये तजारत के चंद फवायद थे जो मैंने आपके सामने जिक्र किए हैं। तजारत की तारीफ और तजारत की अहमियत, तजारत की फजीलत क्या है, इस्लाम ने इसकी क्या फजीलत बताई है, कुरान ने इसके ताल्लुक से क्या बताया है। इसके ताल्लुक से बेशुमार आयतें कुरान मजीद में मौजूद हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस भी इसके ताल्लुक से मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर सूरह मुल्क की 15वीं आयत में अल्लाह ने फरमाया, हुवल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ ज़रूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा वकुलू मिन रिज़्क़िही व इलैहिन नुशूर। अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए ज़मीन बनाया और ज़मीन में रास्ते हमवार किए और उन रास्तों पर चलो और अपने लिए रिस्क तलाश करो और उस रिस्क को तुम अपने लिए खाओ और पियो। ये तिजारत पर दलील इस्तदलाल करती है आयत। और उसके अलावा सूरह जुमा की 10वीं आयत में अल्लाह ने फरमाया, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ। जब नमाज जुमा से फारिग हो जाओ तो तुम ज़मीन में बिखेर जाओ तिजारत की गरज से और अल्लाह ताला का फजल तलाश करो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कसरत से याद करो और तुम फलाह कामयाब होने वालों में से हो जाओगे। इसके ताल्लुक से, इस आयत के ताल्लुक से अल्लामा बगवी रहमतुल्लाह कहते हैं, इज़ा फ़रग़ मिन अस्सलाति फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ लित्तिजारा। जब आप नमाज जुमा से फारिग हो जाओ तो तिजारत की गरज से ज़मीन में बिखेर जाओ, फैल जाओ। वह तसर्रुफ़ फ़ी हवाइजिकुम, और तुम अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान खरीदो फरोख्त करने में लग जाओ। हज़रत उराक बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, इज़ा सल्ला अल-जुमा, जब नमाज से, वो जुमा की नमाज से फारिग हो जाते, इन्सरफ़ा फ़वक़फ़ अला बाबिल मस्जिद, मस्जिद के दरवाजे पर खड़े होते और कहते, अल्लाहुम्मा अजिबतु दावतक, ए अल्लाह मैंने तेरी दावत पर लब्बैक कहा, व सल्लैतु फ़रीज़तक, मैंने तेरे आयत करदा फरीदे की अदायगी कर दी, वन्तशर्तु कमा अमरतनी, और मैं जैसा तूने हुक्म दिया था तेरे हुक्म की बजावरी में अब मैं बाजार की तरफ जा रहा हूँ, फ़र्ज़ुक़नी मिन फ़ज़लिक, तेरे फजल करम से मुझे रिस्क अता फरमा, व अंत खैरुर राज़िक़ीन, ये कहा करते थे हज़रत उराक बिन मालिक का एक कौल है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तिजारत को और मुजाहिदीन फ़ी सबीलिल्लाह को दोनों का मुकारना करते हुए कहा, व आखरून यज़रिबून फ़िल अर्ज़ यब्तगून मिन फ़ज़लिल्लाह, एक जमात लोगों की ऐसी है जो तिजारत में लगी हुई है, अल्लाह के रिस्क को तलाश कर रही है, और एक जमात ऐसी है, व आखरून युकातिलून फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रही है। सूरह मुज़म्मिल के अंदर अल्लाह ने दोनों का मुकारना किया है, मुजाहिदीन का और जस्तजुए रिस्क हलाल में कोशिश करने वाला। मालूम यह हुआ कि ताजिर भी मुजाहिद के बराबर है, जो अल्लाह के रास्ते में जो जिहाद करने के लिए निकलता है, ताजिर की यह फजीलत है। अल्लामा इब्ने कसीर रहमहुल्लाह इस आयत की शरह करते हुए फरमाते, तशरीह करते हुए, मुसाफिरून फिल अर्ज़ यब्तगून मिन फ़ज़लिल्लाह फिल मकासिब वल मताजिर, जो मुसाफिर हैं वो अल्लाह ताला का फजल कस्ब के ज़रिए से अल्लाह की रज़ा हासिल करना चाहते हैं, कमाई के ज़रिए से, रिस्क हलाल के ज़रिए से। अल्लामा सुयूती कहते हैं कि हाज़िहि आया असलुन फिल तिजारा, ये आयत दरअसल तिजारत के ताल्लुक से नादिल की गई है। हज़रत इमाम अहमद इब्न हम्बल अपने मसनद में लिखते हैं, राफ़े इब्न खुदेज की रिवायत है, कहते हैं, क़ीला या रसूल अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ऐ अल्लाह के रसूल, अय्युल कस्ब अतयब, सबसे पाकीदा कमाई कौन सी है, सबसे पाकीदा रिस्क कौन सा है? तो आपने फरमाया, अमलुर रजुल बियदिही व कुल्लु बैइन मबरूर, आदमी का अपने हाथ से कमाई हुई कमाई, हाथ से कमाई हुई कमाई क्या मतलब, ज़राअत के ज़रिए से, सनात के ज़रिए से, महारत के ज़रिए से, या फिर उजरत के ज़रिए से कमाई हुई कमाई, और हर तिजारत, हर पाक तिजारत बायसे बरकत है। और इसके ताल्लुक से इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने अपने सही में लिखते हैं, रावी हज़रत मिक़दाद अल-मिक़दाम बिन मादी करब, साहबी रसूल, कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए फरमाया, मा अकल अहदुन तआमुन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
ما أكل أحد طعام قط خير من أن يأكل من عمل يده. किसी ने भी उतना प्यारा खाना नहीं खाया, इतनी लजीज, इतना लजीज खाना नहीं खाया जितना कि आदमी अपने हाथ से कमा कर खाता है. जो शख्स मेहनत के ज़रिए से, हरफत के ज़रिए से, सनात के ज़रिए से, या तिजारत के ज़रिए से, या फिर उजरत के ज़रिए से जो कमाई करता है मेहनत की, उस कमाई में लज्जत है. और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह इन्ना नबी अल्लाह दाऊद अलैहि सलाम कान याकुलु मिन अमल यदी. हज़रत दाऊद अलैहि सलातु वसलाम अपने हाथ की कमाई खाते थे. और एक रिवायत में है, इन्ना अत्यब मा अकलतुम मिन कस्बिकुम, सबसे पाकीदा ग़िज़ा वो है जो तुम अपनी कमाई के ज़रिए से, हाथों से कमा कर खाते हो, वो सबसे पाक और पाक ग़िज़ा है. इसी तरह से एक रिवायत बुखारी शरीफ की है, हज़रत ज़ुबैर इब्न अव्वाम रज़ी अल्लाह तआला उसके रावी हैं, कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, لأن يأخذ أحدكم حمله فيأتي بحزمة حطب على ظهره فيبيعها فكيف الله بها وجهه. يعني اگر کوئی شخص رسی لے کر جنگل میں چلا جائے اور وہاں سے لاٹھیاں لکڑیاں جمع کر کے اپنی پیٹھ پر لاد کر لائے اور اس کو بازار میں بیچ دے تو اس سے اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ فكيف الله بها وجهه, अल्लाह उसके चेहरे को लोगों की तरफ से फेर देगा, यानी मुस्तगनी कर देगा, लोगों से मुस्तगनी कर देगा. खैरुल्लहु मिन अयुस अलन्नासा अतूहु औ मनाउहु, ये उसके हक में बेहतर है उस चीज़ से कि वो लोगों से मांगता फिरे, लोग उससे बचने के लिए अपना मुंह मोड़ते हुए चले जाएं, पीठ फेर कर चले जाएं. बेहतर है आदमी के लिए कि मांगने के मुकाबले में बेहतर है कि वो जंगल जाए और लकड़ियाँ काट कर लाए और बेचकर अपनी ज़रूरत पूरी करें. ये तिजारत के फ़रोग़ के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मिसालें दी हैं, इससे तिजारत की फजीलत का अंदाज़ा हो सकता है. और उसके अलावा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत को फ़रोग़ देते हुए उसकी फजीलत और अहमियत बताते हुए आपने फरमाया, अत्ताजिरु सदूकुल अमीन मा अन्नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा, एक अमानतदार ताजिर, सच्चा ताजिर नबियों के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शहीदों के साथ खड़ा किया जाएगा. ये तिजारत की फजीलत है. आज हम अपनी गुरबत का, अपने इफलास का रोना रोते हैं. आज हमारा मुआशरा तंग दामनी की शिकायत करता है कि हमारी ज़रूरतों की तकमील नहीं हो रही है. आखिर क्या वजह है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाए जाने से पहले आपको तिजारत के उसूल सिखाए गए. आप नबी बनाए जाने से पहले आप एक बेहतरीन ताजिर थे. इंशाअल्लाह इसके ताल्लुक से अभी आपके सामने बताया जाएगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत ताजिर कैसे थे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले आपके वालिद का इंतकाल हो गया, आप यतीम पैदा हुए. 6 माह की मुद्दत गुजरी कि आपकी वालदा भी इस दुनिया से छोड़ गई. फिर आपकी परवरिश दाई हलीमा ने अपने कबीले में किया, बनू साद में. 2 साल के हुए आपको मक्का लाया गया तो वहाँ पर एक वबा फैली हुई थी जिसके बाइस फिर आपको वापस भेज दिया गया. 2 साल तक अपने भाई के साथ, दूध शरीक भाई के साथ बकरियां चराते रहे बनी साद की. फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 4 साल के हुए तो फिर मक्का आए, हजरत अबू तालिब का हाथ बटाया. हजरत अबू तालिब ज़रा तंग दस्त थे, मालदार नहीं थे, जिसके ताल्लुक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुकिल्लन फिर रिस्क, रिस्क में कमी थी उनके पास, फरावानी नहीं थी. फ़ामिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिराई गना मुसाइदतन लहू, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब की मदद करने के लिए, जस्तजुए रिस्क हलाल के लिए आपने मक्के वालों की बकरियां चराईं, उजरत पर काम किया आपने. क्यों? आपके पास तजारत के लिए सरमाया नहीं था. फलकत अखबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नफ्सिहि अलकरीमा, आपने बताते खुद इस बात का इज़हार किया और कहा, वान इख़वानिही मिनल अंबिया अन्नहुम रऊल गनम, आपने कहा कि मेरे भाई अंबिया अलैहिस्सलाम जितने भी आए हैं उन्होंने बकरियों को चराया है. अम्मा हुआ फ़कद रआहा लिअहल मक्का, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैंने अहल मक्का की बकरियां चलाई हैं. कब? जबकि आपकी उम्र 4 से 9 साल के दरमियान थी. इसलिए एक रिवायत में आता है कि वह हुआ गुलाम, गुलाम का इतलाक़
तीन साल से लेकर नौ साल के बच्चे तक गुलाम का इतलाक होता है। तो इस उम्र में आपने अहल मक्का की बकरियां चराई। वह हक़ुहु अन रईयिही, आप जो बकरियां चराते थे उसकी उजरत आपने हासिल की। फ़फ़िल हदीसु सहीह, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से सही हदीस ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं, मा बअसल्लाहु नबियन इल्ला रअयल गनम, अल्लाह ने जितने भी नबियों को भेजा है उन्होंने बकरियां चरवाई हैं, जितने भी रसूल आए हैं सब ने बकरियां चराई हैं। फ़क़ाल असहाबु अंता, सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलल्लाह आपके ताल्लुक से क्या है, आपने भी बकरियां चराई हैं? तो आपने बिला झिझक फरमाया, नाम, मैंने भी बकरियां चराई हैं। कुंतु अरआहा अला क़राबित लि अहले मक्का, मैं अहले मक्का की बकरियों को चराया करता था। क़राबित, क़राबित के ताल्लुक से दो कौल हैं, चंद सिक्कों के इवज। बाज़ ने कहा कि क़राबित एक जगह का नाम है मक्का में, वहाँ पर आप बकरियां चराया करते थे, लेकिन राजे और कौल यही है कि चंद सिक्कों के इवज मैं बकरियां चराया करता था। बुखारी शरीफ की रिवायत है और इब्ने माजा ने भी इसको रिवायत किया है। आइए ज़रा गौर करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साथ तमाम अंबिया इकराम बकरियां क्यों पसंद करते थे बकरियां चराने को। इसके बरक्स अहले अरब में ऊँट हुआ करते थे, ऊँट को चराना पसंद क्यों नहीं किया? एक सवाल ही ज़िमनी सवाल है, एक अच्छा लीडर बनने के लिए, एक अच्छा ताजिर बनने के लिए, एक कामयाब दाई बनने के लिए ये ज़रूरी है कि वो बकरियों को चराए। आज हमारे लीडर नाकाम क्यों हैं? आज हमारे दाई नाकाम क्यों हैं? आज एक अच्छा ताजिर क्यों नहीं बन सकता? इसलिए कि उसकी तरबियत नफ्स नहीं हुई है। बकरियों को चराने से तरबियत नफ्स होती है, उसके अंदर सब्र का मादा आता है, उसके अंदर हिल्म और बुर्दबारी आती है, उसके अंदर अनाअ खुददारी पैदा होती है, उसके अलावा राफा रहम दिली पैदा होती है, वह रहमा शफ़क़त पैदा होता है। ये पांच सिफात उसके अंदर आते हैं जो बकरियां चराता है। कैसे? सब्र के ताल्लुक से बात बताई गई कि इन फी अमल रई सब्रुन कबीर, जो शख्स बकरियां चराता है उसको बहुत सब्र आता है, उसको बहुत ज्यादा सब्र आता है। इसलिए कि लिअन्नहु यकूनु मिन तुलुअ शम्स इला गुरूबिहा, तुलुअ शम्स से लेकर गुरूब शम्स तक, सुबह से लेकर शाम तक बकरियों के दरमियान रहता है, उनके खाने पीने का ख्याल रखता है। फयहताजु रईहा इला सब्र, उसको उस सब्र की बहुत ज़रूरत है, वो तहम्मुल की ज़रूरत होती है, इसलिए कि कभी बकरी इधर भागती है कभी इधर भागती है, उन्हें इकट्ठा करने की ज़रूरत होती है। वहाँ पर आदमी अगर सब्र खो बैठे तो बकरियों को मार देगा, बकरियाँ उसे संभल नहीं पाएंगी। तो जितनी देर तक आप कम से कम एक साल तक अगर कोई शख्स बकरियाँ चरा लेता है तो उसके अंदर सब्र का मादा मजबूत हो जाता है। आपको नबी बनाए जाने से पहले आपकी तरबियत नफ्स की गई तजारत के ज़रिए से, बकरियों को चराने के ज़रिए से आपकी तरबियत की गई। इसके अलावा तवाज़े पैदा होता है बकरियां चराने से। सारे के सारे अंबिया ने बकरियों को क्यों पसंद किया? इसके अंदर सब्र आता है, तवाज़े आता है, इनकिसारी आजीज़ी वो इनकिसारी पैदा होती है। इसलिए कि इन तबीअत अमलुर राई खिदमतुल गनम, जो बकरी चराने वाला होता है ये गायों की बकरियों की खिदमत करने पर मामूर होता है और उन्हें देखभाल करता है, वो पैदाइश से लेकर बड़ी होने तक वल्क़ियाम बिहरासत, यहाँ उसकी हिफाजत करता है, उसकी निगरानी करता है और उसकी चौकीदारी करता है। वह नौम बिल्क़ुर्ब मिन्हा, उसके करीब ही सो जाता है, कभी कभी बकरियों के रेवड़ में ही सोना पड़ता है। और रुब्बमा असाबहू मा असाबहू मन मन रज़ाज़ी बौलिहा, बसा औक़ात बकरियों का पेशाब उसके कपड़ों पर गिर जाता है, कभी उसकी मैंगनियाँ उसके कपड़ों पर गिर जाती हैं, कभी उसको रौंद देता है। फ़ला तज़ज्जर मिन हादा, उससे वो गुस्सा नहीं होता, आजीज़ी व इनकिसारी पैदा होती है। व मअल मुदावमत वल इस्तिस्मार वल इस्तिमरार यबअदु अन नफ्सिल किब्री, इससे क्या होता है? ज़्यादा दिन रहते हुए तवाज़े पैदा होती है, इसके अंदर जो किब्रियाई होती है यानी किब्र, वो ख़त्म कर देता है। उसकी बड़पनगी, उसकी किब्रियाई और उसकी जो अकड़पन होता है वो ख़त्म हो जाता है। वह तरक्कदु फी नफ्सिही खल्क़ु तवाज़ा, तब जाकर उसके अंदर आजीज़ी व इनकिसारी का मादा पैदा होता है। तीसरी सिफत बकरी चराने से फ़ायदा यह है, अशुजा, बहादुरी पैदा होती है, बहादुर होता है आदमी जब बकरियां चराता है। कैसे? फ़तबियत अमलुर राई अल इस्तिदाम बिल वुहूश अल मुफ्तरिसा, बकरियों को जानवरों से बचाने के लिए
चीतों से शेर से बचाने के लिए रात भर जागता है। अगर कोई दरिंदा आ जाता है तो उसको मार के भगाता है, ये बहादुरी की अलामत है। फलाबुद्ध अन यकून अला जानिब कबीर मिन शुजा, और वो तने तनहा जंगली जानवरों को मार कर भगा देता है, ये उसकी बहादुरी की अलामत है जो उसके अंदर चीते जैसी सिफत पैदा कर देती है, शेर जैसी बहादुरी उसके अंदर आ जाती है। चौथी सिफत यह है कि अर्रहमत वल अत्फ, बकरियों में रहते रहते कभी बकरियों को चोट आ जाती है, कभी बकरी बीमार हो जाती है, कभी उसका पैर टूट जाता है, कभी वो जचके की हालत में होती है, बच्ची हामिला होती है, कभी उसके पेट में दर्द होने लगता है, तो उसके दर्द को दूर करने के लिए, उसके इलाज को इलाज करने के लिए, उसका मुआलजा करने के लिए इस कदर उस पर मेहरबान हो जाता है कि ये अपनी भूख अपनी हालत सब कुछ छोड़ देता है, भूल जाता है। जब एक हैवान के लिए, एक जानवर के लिए इतना उसके अंदर ये मादा पैदा होता है, उसके इलाज का, मुआलजे का, उसका ख्याल रखा जाता है सेहत का, तो इंसान तो उससे औला है। तो लिहाजा ये सिफत अर्रहमा की और इत्फ की सिफत जो है उसके अंदर पैदा होती है। पांचवी चीज़ क्या है, हब्बुल कस्ब मिन अरक़िल जबीन, बकरियां चराने से खून पसीने की कमाई का अंदाज़ा होता है। अगर आपको ऐसे ही कमाई आने लगे, दौलत आने लगे, तो उसकी कदरदानी नहीं होगी। खून पसीना बहाकर अगर आप कमाएंगे तो आपको उसकी कीमत का अंदाज़ा होगा। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात पर कादिर था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राई गनम बनाए बगैर आपको ऐसे ही नवाज दे, दौलत से नवाज दे, जैसा कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को नबुवत भी दिया था और दौलत भी दिया था। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राई अल गनम के लिए इसलिए पसंद किया, बकरी चराने के लिए, कि यह तरबियत नफ्स थी और सारी उम्मत के लिए कस्बे हलाल अपने हाथ से कैसे कमाया जाए यह सिखाना मकसद था। खून पसीना बहाकर बकरियों की चरवाही की करके अपने हाथ की कमाई किस तरह से की जाती है यह बताना मकसूद था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 4 से 9 साल तक आपने बकरियां चराई, 4-5 साल तक आपने बकरियां चराई। फिर उसके बाद जब कुछ पैसे जमा हो गए तो हजरत अबू तालिब के पास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ चचा, मुझे भी कुछ तिजारत के गुर सिखाइए। आप ताजिर थे, कुरैश के कवाफिल देखा करते थे, काफिले जो आया करते थे तिजारती। दरअसल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऐसे ज़माने में आपकी पैदाइश हुई, आप जिस माहौल में थे, तो मक्का जो है बहुत बड़ी जज़ीरा अरब की बहुत बड़ी तिजारती मंडी बन चुका था। आप जब 10 साल के थे तो मक्के की हैसियत उस वक्त बड़े बड़े तिजारती मंडियों में शुमार की जाती थी, इसलिए कि मुख्तलिफ जगहों से लोग यहाँ पर आते थे, सामान लाकर यहाँ पर खरीदो फरोख्त होती थी। ताइफ का सूक़ औकात आज भी मारूफ है, मक्का में भी सूक़ औकात के नाम से मारूफ था। उसके अलावा यहाँ पर बलागत और फसाहत के चर्चे आम थे, यहाँ पर मुसाबक़े होते थे, इल्म परवान चढ़ रहा था। लोग मुख्तलिफ जगहों से शौरा आते थे, खरीद व फरोख्त करते थे, ताजिर आते थे, अपनी चीज़ें बेच कर चले आते थे। और ऐसे हालत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के जो कुरैश के कुछ कवाफिल थे उनके साथ में तजारती लेन देन करते रहे, जबकि आपकी उम्र यतरावह बैन अत्तासिअ वस्सानिअत अशर, आप 9 और 11 साल के दरमियान थे, 12 साल के दरमियान, 9 से 12 साल के दरमियान में आपने क्या किया, तिजारत की शुरुआत की 9 से 11 साल की उम्र में, 12 साल की उम्र में आपने तिजारत की पहल की, काफिलों को देखना, लेन देन कैसे होता है ये देखना, आप गौर व फिक्र करते थे, तदब्बुर करते थे कि किस तरह से किया जाए। फिर जब आपको कुछ गुर मालूम हुए तो आपने अपने चचा से मशवरा किया कि मेरे पास कुछ सरमाया है, आप कुछ सरमाया लगाइए, मैं तिजारत के मैदान में आना चाहता हूँ। बदात माह बिदायत मुबकरतन तअस्सुरन बिलबीआ अल्लती यईशु फिहा, इसके ताल्लुक से लिखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुआतुल गनम के पेशे को छोड़कर आपने तिजारत के मैदान में कदम रखा। फिर जब आपकी उम्र सन्नर रुश्द को पहुंची तो उस वक्त आप तिजारत के मैदान में अपना लोहा मनवा चुके थे। जब तिजारत
कि गुर सीख लिए, तो मजीद तिजारत के मालूमात हासिल करने के लिए आपने अब आपके चचा अबू तालिब के साथ मक्का छोड़कर, ताइफ छोड़कर यहाँ से दूर दराज जाने का इरादा किया। कहाँ पर? मुल्क शाम, सीरिया। सीरिया जाने का इरादा किया और आपने हजरत अबू तालिब से कहा कि आप मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं आपके साथ चलूँ। तो आप पहले तो ना माने, लेकिन बड़ी मन्नत समाजत के बाद कहा कि ठीक है, चलो तुम कुछ तिजारत के मजीद गुर सीख लोगे। आप पहली मरतबा सीरिया की तरफ आपके चचा के साथ रवाना हुए। जब मुल्क बसरा में पहुंचे, बसरा इराक का जो शहर है, बसरा में पहुंचे तो वहां के एक राहिब ने, बुहैरा राहिब था, उसने फौरन पहचान लिया इनको, कहा कि ये शख्स आम आदमी नहीं है। कुछ अलामतें उसने देखी, उसकी किताबों में पढ़ी हुई थी, जैसे कुरान ने कहा कि यारफूनहुम कमा यारफून अबनाअहुम, वो ऐसे पहचानते थे जैसे अपने बच्चों को पहचानते हैं, मुंतजर थे। कहा कि ये बहुत बड़ी इसकी शान है, ये अगर सीरिया चले जाएंगे तो वहाँ पर यहूदी इनको कत्ल कर देंगे, इनको वापस भेज दिया जाए। तो आपने कुछ लोगों के साथ उन्हें वहीं से वापस भेज दिया। ये पहला था रहलतुल उला इला शाम, ये आपका पहला सफ़र था। फिर उसके बाद वलम्मा अतम्मल इश्रीन मिन उम्रिही, जब आप 20 साल के हो गए, 20 साल के हुए अपनी उम्र के, तो आपने क्या किया? अय यकूम बित्तिजारा अन सय्यदा खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। तो आपने क्या किया? हज़रत अबू तालिब के मशोरे से हज़रत खदीजे के माल को लेकर, क्योंकि आपके चर्चे आम हो चुके थे कि आप सादिकुल अमीन हैं, आप अमानतदार हैं, आप सच्चे हैं, आप झूठी कसम खाकर माल नहीं बेचते, यह आम हो चुका था। आपकी अमानत और आपकी सदाकत और आपके अखलाक और आपकी बोलचाल, आपका लेन देन, आपके मामलात के चर्चे आम हो चुके थे। यही वजह है कि आपको उस वक्त अहले मक्का ने नहीं बल्कि इर्द गिर्द के तमाम लोगों ने आपको सर्टिफिकेट दे दिया था कि आप सादिक हैं, आप अमीन हैं, ये डिग्री दे दी गई थी आपको। फिर उस वक्त हर कोई शख्स हजरत खदीजा का माल लेकर जाता था। हजरत खदीजा उस वक्त मक्का की बड़ी शरीफ और मालदार औरत थी, वो मुजारबत पर अपना माल दिया करती थी। तिजारत की एक किस्म मुजारबत भी है, इंशाल्लाह मुजारबत क्या है, तिजारत के मसाइल क्या हैं और तिजारत के अनवा व अकसाम क्या हैं, इंशाल्लाह इन तमाम चीज़ों पर हम पे दर पे धीरे धीरे इस पर रोशनी डालेंगे इंशाल्लाह। तो मशवरा किया गया तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि ठीक है, मेरा माल लेकर जा सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि मेरा ग़ुलाम मैसरा आपके साथ रहेगा। ठीक है, मैसरा को लिया, मुल्क शाम की तरफ गए। आपने वहाँ की मंडी पर भी अपनी छाप जमा दी। अब अपने अखलाक के ज़रिए से, अपने मामलात के ज़रिए से, अपनी सदाकत और अमानत के ज़रिए से मंडी पर अपनी छाप थी। तमाम के तमाम जो पुराने तुजार थे परेशान हो गए कि आपके इस रंग को देखकर, आपके इस ढंग को देखकर, आपके इस मामलात को देखकर, आपके अखलाक को देखकर तमाम के तमाम परेशान हो गए। आपकी हिकमत, ये सारी की सारी चीज़ें मैसरा जो ग़ुलाम था हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का, वो देख रहा था, गौर कर रहा था आपकी अमानत और आपका तकवा और आपके बात करने का अंदाज, आपके मामलात का उसूल, ये सब देख रहा था। जब वापस आए मुल्क शाम से वापस आए तो हज़रत खदीजे का माल सीरतुद्दलाइलुन्नबुवा के कहने के मुताबिक, सीरतुद्दलाइलुन्नबुवा किताब है, दलाइलुन्नबुवा के नाम से लिखते हैं उसके अंदर कि आपका माल दुगना हो चुका था। आप जितना माल हजरत खदीजा से लेकर गए थे उसका दुगना मुनाफा लेकर आए आप। जब ये बात पता चली और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और अमानत के चर्चे अपने गुलाम मैसरा से सुना तो उन्होंने पैगाम भेजा। किस चीज़ का? निकाह का। जबकि उस वक्त हजरत खदीजा की उम्र 40 साल थी और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की थी। लिखते हैं वो कत्तम दिवाजु हा मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हुआ फी सन अल खामिसत वल इश्रीन मिन उम्री। आप 25 साल के थे तो आपको पैगाम भेजा गया जबकि मक्का के बड़े बड़े रुसा सरदार ये चाहते थे कि खदीजा से निकाह हमारा हो जाए, पैगाम भेजा था। लेकिन खदीजा की नज़र जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक पर पड़े, आपकी अमानतदारी देखकर, आपका तिजारत का अंदाज देखकर आपने अंदाज़ा लगाया कि एक बेहतरीन और बड़े ताजिर बन सकते हैं, तो आपने उनके साथ निकाह कर लिया। फिर उसके बाद क्या हुआ?
अब लोग पूछते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईशत कैसे चलती थी, आपका गुजरान कैसे होता था। अक्सर लोग पूछते हैं, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विरासत में आपके बाप की वफ़ात के बाद, अपने वालदा की वफ़ात के बाद विरासत में 5 ऊंट, बकरियों का 1 रेवड़, चंद बकरियाँ और 1 खादिमा उम्मान के नाम से, ये 3 चीज़ें मिली थी आपको। और ये 5 ऊंट बढ़ते बढ़ते 10 हो चुके थे, बाद मुअर्रखीन के मुताबिक उसकी तादाद 10 हो चुकी थी। इन ऊंटों से क्या किया जाता था, ये ऊंट ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता था, किराए पर दिए जाते थे। माल को एक जगह से दूसरी जगह नकल मकानी करना है, जो लोग आते थे तिजारत लेकर उनका माल एक जगह से, एक बाजार से दूसरी जगह शिफ्ट करना है, खेतियों को सैराब करना है, पानी लाना है, या फिर घरों में पानी भरना है, तो इन तमाम चीज़ों के लिए किराए पर ये ऊंट दिए जाते थे। इससे आपकी मईशत बहाल थी। बकरियों में बढ़ोतरी हो रही थी, बकरियों की तिजारत अलग से थी, इससे भी चलता। जब आप नबी बनाए गए, नबूवत के फरीजे से आपको नवाजा गया, तो आपने क्या किया, माल गनीमत अल्लाह ताला ने एक मुकर्रर कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, मालुल गनीमा, वो माल गनीमत में से आप अपना हिस्सा लिया करते थे। वो क्या था, एक अलग दास्तान है। आपके कितने बागात थे और उन बागात से आपने क्या क्या इस्तेफादा किया, एक लंबी दास्तान है। तो बहरहाल कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूम भी तिजारत नफ्सी, बस औकात आप तिजारत अपने आप करते थे, नबूवत के बाद भी आप खुद भी तिजारत देखते थे, बसा औकात किसी को मंदूब बनाकर भेजते थे। वक़द युअक्किलु अहदु सहाबतिहिल करीम किराम बिदालिक, बस सहाबा किराम को किसी को आपका मंदूब बनाकर भेजते थे, आप मेरे लिए एक बकरी खरीद कर लाओ। मिसाल के तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उरवा इब्ने अबिल जहद अल बारकी, एक सहाबी हैं, उनसे कहा कि आई यश्तरी लहु उदहिया, आप मेरे लिए एक दुम्बा खरीद कर ले आए। वो काम अभी अता ही दीनारन, आपने क्या दिया, 1 दीनार दिया, 1 दीनार से मेरे लिए एक दुम्बा खरीद कर लाओ, बकरी खरीद कर लाओ। हजरत उरवा बारिउन फि तिजारा, तिजारत के मामले में बड़े अच्छे थे, वो तिजारत के नोक पलक को जानते थे और तिजारत कैसे करना एक अच्छी महारत थी उनको, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जरिए से उन्हें आजमाना भी चाहते थे, देखना चाहते थे कि इनकी कितनी महारत है। हजरत उरवा क्या कहते हैं, काम बिशरा इशातैन बिद्दीनार, बाजार में आए तो अपनी चालाकी से उन्होंने क्या किया, 1 दीनार से 2 बकरियां खरीदी। ये हुनर आना चाहिए, ये तिजारत के उसूलों में से, हुनर में से है ये। आपने 1 दीनार से 2 बकरियां खरीदी, फिर क्या किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उसमें से 1 बेच दिया, 1 बकरी और 1 दीनार लेकर बारगाह रिसालत में पहुंचे, कहा या रसूल अल्लाह ये है आपका 1 दीनार और ये है आपकी बकरी। फ़ाद बिशात व दीनार, आपने 1 बकरी और दीनार आपको वापस किया। फसर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हुए और कहा आपके लिए दुआ लहु बिल खैर वल बरका, आपके लिए खैर व बरकत की दुआ की। और आपने कहा कि ये तिजारत के उसूलों में से है और तिजारत की बारीकियों में से है कि किस तरह से किया जाए। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर व मारूफ थे कि आप अमीन थे, सादिक थे, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात वाजे कर दी कि ताजिर का मुकाम नबियों के साथ होगा, सिद्दीकों के साथ होगा और शहीदों के साथ होगा, जैसा कि हजरत अबू सईद अल खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत के बाद भी बाजार में जाते थे और चेक करते थे कि माल कहीं गलत माल तो नहीं आ गया मंडी में, कहीं क्वालिटी तो ख़राब नहीं हो रही है। एक मरतबा आप बाजार में गए, देखा कि वहाँ पर एक अंबार लगा हुआ था, तो आपने उसके अंदर हाथ डाला, देखा तो अंदर गीलापन महसूस हुआ, पूछा कि ये क्या है, या साहिबुल माल ये क्या है ये, कहा कि नहीं कल रात बरसात हो गई थी, मैंने वो गीले गंदम को, गीली चीज़ को नीचे रख दिया, ऊपर सूखी डाल दिया है। तो आपने फरमाया कि ऐसा करते तो बेहतर था कि तुम गीली चीज़ को ऊपर रखते और सूखी चीज़ को नीचे रखते, ताकि धोखा ना हो, और ये धोखा है। आपने फरमान गश्शना फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं हो सकता। तो ये थे। और एक अच्छे ताजिर की क्या सिफात होनी चाहिए, एक अच्छे ताजिर की क्या सिफात होनी चाहिए, एक अच्छा और कामयाब ताजिर कब बन सकता है, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन उसूलों को अपनाएगा, सदाकत को अपनाएगा, झूठ नहीं बोलेगा,
झूठी कसमें नहीं खाएगा, गलत माल नहीं बेचेगा, दूसरे के हक तलफी नहीं करेगा, तब जाकर एक कामयाब ताजिर हो सकता है। तिजारत दुनिया की ठप हो जाए लेकिन उसकी तिजारत को आँच नहीं आएगी, इसलिए कि उसका मुहाफिज और निगहबान अल्लाह होता है। मिसाल के तौर पर चंद सिफात में आपसे गोशगुदास करना चाहूँगा। ताजिर चार लफ्ज़ों पर मुश्तमिल है, ता अलीफ जीम रा, ठीक है। ता जो पहला लफ्ज़ है ये तकवा से है, तकवा उसके अंदर होना चाहिए, मुत्तकी और परहेजगार अल्लाह का डर उसके अंदर होना चाहिए। अलिफ अमाना, अल अमाना का पहला लफ्ज भी अलिफ है, उसके अंदर अमानतदारी आनी चाहिए ताजिर के अंदर। और जीम, जीम से जुरात, बहादुरी और ये सिफत उसके अंदर होनी चाहिए। और इसी तरह से रा जो है रहम उसके अंदर होना चाहिए, ये कभी कभार दरगुजर कर दे, वहाँ फ़ायदा नहीं देखा जाता, वहाँ पर रहम देखा जाता है कि एक शख्स मजबूर है, परेशान है, वो कुछ लेना चाहता है, वहाँ पर फ़ायदा हासिल करने के बजाय असल रासुल माल में उसको दे दिया जाए, रहम की सिफत उसके अंदर होनी चाहिए। बात सिफात में आपसे गोशगुदास करूँगा, मैं 6-7 सिफात में आपको बताऊँगा। सबसे पहली चीज एक अच्छे ताजिर के अंदर, ला तशगुलहु तिजारतु वल बिय व शरा अन ज़िक्रिल्लाह। अच्छा ताजिर वो होता है जिसको उसकी तिजारत अल्लाह ताला के जिक्र से मशगूल नहीं कर देती। तिजारत में पढ़कर वो अपनी नमाज ज़ाया नहीं करता, वो अल्लाह ताला की याद से गाफिल नहीं होता, वो कुरान मजीद की तिलावत से बेबहरा और नहीं होता, अल्लाह ताला के फ़राइज से नहीं चुराता जैसे नमाज की अदायगी है, और अपने माल में से हक़ुल्लाह अल्लाह का हक निकालता है। ये अच्छे ताजिर की सिफत है। और कहते हैं युहावल तहर्रुल हलाल दाइमन, एक अच्छा ताजिर वो होता है जो हमेशा रिस्क़े हलाल की जस्तजू करता है, वो यबतअद अनिल हराम व शुबहात अल मुस्तता क़द्र अल मुस्तता, यानी हराम चीज़ों से और शुबहात वाली चीज़ों से अपनी इस्तेदात के मुताबिक बचने की कोशिश करता है। और अच्छा ताजिर वो है अन यत्तसिफ बिस्सिद्क वल बिर व तक़वल्लाह तआला फी मुआमलती लिन्नास, वो जो है हमेशा सच्चाई को, नेकी को, तकवा को, लोगों के मामलात में इन तमाम चीज़ों को पसंद करता है। अन यकून मिनल मुतसद्दिकीन वल मुतदाविमीन अला अदाए सदका कमा अमर बिज़ालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमेशा वो सदका खैरात करता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने के मुताबिक। अन यकून समहन सहलन फी मामलती, ताजिर अच्छा ताजिर वो है जो दरगुजर कर दे और मामलात को आसान बना दे, जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रहम अल्लाहु रजुलन समहन इदा बा, अल्लाह उस शख्स पर रहम फरमाए, उस ताजिर पर रहम फरमाए जब वो तिजारत करता ख़रीदता है तो समाहत से काम लेता है, जब बेचता है तो वह इदा इस्तरा व इदा इक्तदा, जब वो किसी चीज़ को पूरा करता है या खरीदो फरोख्त करता है तो वो छोड़ देता है, रहम दिली का मामला करता है, मैं उसी को पकड़ कर नहीं रहता, एक ही कीमत एक ही दाम उसको पकड़ कर नहीं रहता बल्कि उसमें कमी पेशी करता रहता है। और उसकी चाहिए ताजिर, एक अच्छा ताजिर वो होता है जो मोहलत देता है, खर्ज अगर दे देता है तो उसमें मोहलत देता है। फरमाया अय युनज़िर अल मुअसिरीन मिन अल मुस्लिमीन व यतजावज़ अनहुम, अगर देने में कोताही हो रही है कर्ज़ा देने में उसको और मोहलत देता है। जो शख्स कर्ज़दार को मोहलत देता है अल्लाह उसको मोहलत देता है। अय यब्तअद अनिल मुआमिलात अल्लती हर्रम अल्लाह, अल्लाह ताला के हराम करदा चीज़ों से अपने आप को दूर रखता है और बुरी सिफात से अपने आप को बचा कर रखता है, सूद खोरी नहीं करता, माल स्टॉक करके नहीं बेचता कीमत बढ़ने पर, लोग क्या करते हैं अल-इहतिकार बोलते हैं उसको, माल सस्ते में मिला खरीद कर रख लिया, जब माल बढ़ गया मंडी में माल नहीं है ज़्यादा कीमत में उसको निकाल कर बेचता है, ऐसा नहीं करता। वो बेउल गरर, यानी ऐसी तिजारत जो लोगों को मुबहम बना दे। आज ये बात कहते हुए मुझे शर्म आती है कि हिंदुस्तान की तकरीबन 10-12 कंपनियों ने मुसलमानों को कंगाल कर दिया ये बी ए गरर की वजह से। लोग मुजारबत समझकर उसमें इन्वेस्टमेंट करते रहे और सैकड़ों लोग कंगाल हो चुके हैं, परेशान हैं। ये बी ए गरर की एक शक्ल है, इंशाअल्लाह इसके ताल्लुक से वजाहत किया जाएगा कि कितने किस्म की बीयाँ होती हैं,
تجارت کے اصولوں میں, تجارت کے انواع و اقسام میں, یہ ساری چیزوں کا جاننا بہت ضروری ہے. اور ایک ہوتی ہے بیع العینہ, یہ کیا ہے, اس کی بھی لمبی داستان ہے. آج کل جتنے بھی لوگ دھوکہ دہی کر رہے ہیں یہ دو چیزوں کی وجہ سے, بیع غرر اور بیع العینہ, جس کی معلومات نہ ہونے کی وجہ سے لوگ دھوکے کے شکار ہو جاتے ہیں اور وہ لوگ اپنا فائدہ لے کر چلتے بنتے ہیں. اور اچھا تاجر وہ ہوتا ہے اَن يَلْتَذِمْ مَكَارِمُ الْأَخْلَاقِ, اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرتا ہے اور بد اخلاقی کا مظاہرہ نہیں کرتا, غصے پر کنٹرول کرتا ہے. وَيَبْتَعِدْ عَنِ الطَّمَعِ, لالچ سے بچتا ہے اپنے آپ کو. وَالْجَشَعَ وَالْبُخْلَ وَالشُّحَّ, اور بخالت سے اپنے آپ کو بچاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ پر کامل یقین و اعتماد رکھتا ہے, حق تَوَكُّلِ. وَيُعَلِّقُ قَلْبُهُ بِاللَّهِ, اپنا تعلق اللہ سے جوڑے ہوئے رکھتا ہے اور اسے یہ پتہ ہوتا ہے کہ رزق دینے والا اللہ ہے. اللہ پر کامل یقین رکھتے ہوئے, توکل رکھتے ہوئے, اعتماد رکھتے ہوئے وہ اپنی تجارت کو فروغ دیتا ہے. ایسے ناممکن ہے کہ یہ صفات ہوں اور وہ کامیاب نہ ہو. ایک تاجر کے اندر یہ صفات نہ ہو اور وہ ناکام ہو جائے, یہ ناممکن سی بات ہے. تو بہرحال وقت کافی ہو چکا ہے, تو اب آج ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں. ایک تاجر کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں کو, ان کے ضوابط کو, آپ کے بتائے ہوئے طریقے کو اپنا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی ہو سکتا ہے, شہداء سے قریب ہو سکتا ہے, صدیقین سے قریب ہو سکتا ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بشارت کے مطابق وہ جنتی ہو سکتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمارے اندر یہ صفات حسنہ پیدا فرمائے اور ہمیں ایک اچھا تاجر بنائے, اور ہمارے اندر ریاکاری, سود خوری اور لالچ اور بخالت سے ہمیں بچائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولسائر المسلمین.